से बचने के लिए किस तरह के व्यवस्था की गई है। पानी करने का व्यवस्था किया गया है। आइएगा तो यहाँ पर बोटिंग की भी सुविधा है। ये नज़ारा
लिए व्यवस्था है इसी पानी में। वो भी हम आपको दिखाते हैं किस तरह से गेंडा का व्यवस्था किया गया है। क्या है गेंडा? ये देखिए, ये हम आपको दिखा गए हैं। ये देखिए